नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। 22 फरवरी के हवाले से पाकिस्तान की वेदर रिपोर्ट। 22 फरवरी को मुल्क के बेशतर इलाकों में मौसम मुस्तहकम और खुश्क रहने के इम्कानात है। मौजूदा पैटर्न्स और सेटेलाइट के मुताबिक किसी मजबूत बारिशी सिस्टम की वाज़ेह मौजूदगी नजर नहीं आ रही, जबकि शुमाली इलाकों में हल्के बादल बरकरार रह सकते हैं। सबसे पहले खैबर पख्तूनख्वा की बात करें तो पेशावर, मर्दान, चारसदा, नौशहरा और सवाबी में जुज़वी अबरालूद मौसम मगर खुश्क मौसम मुतवक्के है। कोहाट, करक, बन्नू, लकी मरवत और डीआई खान में साफ और धूप वाला मौसम गालिब रहेगा। सवात, दीर, चित्राल और कोहिस्तान के पहाड़ी इलाकों में हल्के बादल रह सकते हैं, तहम बर्फबारी या नुमाया बारिश के आसार कम दिखाई देते हैं। अब बात करते हैं पंजाब की। इस्लामाबाद और रावलपिंडी में हल्के बादलों की आमदोरफ्त मुमकिन है, मगर बारिश के इम्कानात इंतहाई कमजोर है। लाहौर, गुजरांवाला, सियालकोट, नारोवाल, शेखुपुरा और करसूर में मौसम ज्यादातर खुश्क और मुतदिल रहने के इम्कानात है। फैसलाबाद, सरगोदा, जंग, टूबा टैक्सिंग और ओकाड़ा और साहिवाल में भी मौसम खुश्क रहेगा। मुल्तान, खानेवाल, वहाड़ी, बावलपुर, बावलनगर, रहीन यार खान और डेरा गाजी खान में साफ और नस्बतन गर्म दिन मुतवक्के है। अब बात करते हैं सिंध की। कराची, हैदराबाद, ठट्ठा, बदीन, मीरपुर खास और थपारकर में मुकम्मल तौर पर खुश्क और साफ मौसम मुतवक्के है। सक्कर, घोटकी, कश्मीर, लाड़काना, खैरपुर और दादू में भी बारिश का कोई नुमाया इम्कान नजर नहीं आता। अब बात करते हैं बलूचिस्तान की। कोयटा, जियारत, कलात और योब में जुज़वी बादल हो सकते हैं, लेकिन बारिश का कोई इम्कान मजबूत नहीं। खुजदार, नोशकी, सिब्बी, डेरा बुगटी, गवादर, तुरबत, पसनी में भी मौसम साफ और जुज़वी अबरालूद रहने की तवक्को है। अब बात करते हैं गिलगित बल्तिस्तान की। गिलगित, चिस्करदू, हुंजा, नगर, स्तोर, दियामर में जुज़वी बादल रह सकते हैं, मगर किसी नुमाया बर्फबारी का सिस्टम दिखाई नहीं देता। आजाद कश्मीर की बात करें तो मुजफ्फराबाद, नीलम वैली, बाग और रावलाकोट में जुज़वी अबरालूद मौसम मुतवक्के है, तहम बारिश के इम्कानात कमजोर है। ये थी 22 फरवरी के हवाले से वेदर रिपोर्ट। इंशाल्लाह मिलते हैं मजीद वीडियोस के साथ। अल्लाह हाफिज।